रुको, क्या तुम भी उस चीज के पीछे भाग रहे हो जो तुम्हारे पास है ही नहीं? सोचो, एक बार स्कूल में सोचते थे जॉब लग जाए तो लाइफ सेट हो जाएगी। जॉब लगी, सोचने लगे अच्छी सैलरी मिले तो खुश हो जाऊंगा। सैलरी मिली, सोचने लगे बड़ा घर हो तो। और ये सिलसिला कभी रुका नहीं। रॉबर्ट ग्रीन कहते हैं, ये तुम्हारी गलती नहीं, ये इंसान का सबसे पुराना है। हमारा दिमाग हमेशा उस चीज को ज्यादा चाहता है जो हमारे पास नहीं। जो मिल जाए उसकी कीमत कम हो जाती है, लेकिन जो इंसान ये जाल समझ लेता है वो हर चीज के पीछे नहीं भागता। वो रुकता है, सोचता है और पूछता है खुद से, क्या मैं सच में यही चाहता हूँ या बस दूसरों को देखकर चाहने लगा हूँ? बस यही एक सवाल तुम्हें उस जाल से आजाद कर देगा। अगर ये बात दिल को लगी तो फॉलो जरूर करो। लॉ 6 में और भी गहरी बात लेकर आऊंगा।